मेघ में मत ठोक देना। यहाँ पे हमारे राजमा चावल आ गए हैं और अपनी चाय, और अभी हम ये करने वाले, इसका क्या नाम बता रहे थे, जरा बताइए नाम। अभी डिसाइड कर रहे हैं हम। कैप्सूल बोटिंग। अभी डिसाइड कर रहे हैं कैप्सूल बोटिंग। अभी यार डिसाइड कर रहे हैं कैप्सूल बोटिंग करेंगे या फिर हम बोटिंग करेंगे, सिंगल करेंगे, और सिंगल करेंगे या फिर पैडलिंग करेंगे। फुल एंजॉयमेंट, बारिश पड़ी है। तो देखो बात ऐसी है भैया, इस वाली का क्या नाम है बोट का? कयाक, कयाकिंग। तो दोस्तों बात ये है, कयाकिंग बोट अभी नीरज भैया और गुप्ता जी ट्राई करने वाले हैं। पहले अगर हो गई तो ये लोग इसमें पूरी झील में ये करेंगे। इनमें पहले भाई ट्राई कर लो, अगर हो जाता है तो फिर सब यही चला लेंगे। और भाई देखो यार, आपकी प्यारी प्यारी सी बत्तख आपको दिख रही है भाई, पूरा इंजॉयमेंट होने वाला है। और भाई देखो अभी यार बारिश शुरू हो गई है, बारिश में फुल स्वैग करने वाले हैं लोग। तो जो पहला ट्राई होने वाला है वो अंश भैया का होने वाला है। तो भाई रेडी हो अंश भैया? रेडियो या नाइस। ये देखो राइट चलाओगे लेफ्ट को जाएगी, लेफ्ट चलाओगे तो राइट को जाएगी। तो भैया अभी देखो पहले एक बार देख लें कायाकिंग, उसके बाद देखते हैं बॉडी मूवमेंट नहीं करना है। कौन सी चलाने वाले। भाई कितनी गहरी है झील, कितनी गहरी है? 128 फीट। ये 128 फीट की आपकी ये झील गहरी है। और भैया कितनी किलोमीटर की, क्या डिस्टेंस? 450, मतलब 4.5 किलोमीटर। तो भैया ये आपकी पूरी झील 4.5 किलोमीटर, 5 किलोमीटर की है पूरी। भैया उस वाली का क्या नाम है, उसका क्या नाम है? जॉर्बिंग बॉल। तो भैया जॉर्बिंग बॉल भी है, लेकिन अभी अपन लोग जॉर्बिंग बॉल नहीं कर रहे हैं। सही है ना, तो तुम तीनों में चलो, मैं भी बत्तू लेकर। और देखो भैया ये तीनों जाने वाले हैं काइकिंग में। हम यहाँ पे तैयार हो गए, मैं और भैया एक साथ है, ठीक है। मैं ड्राइव करूँगा, भैया आगे बैठेंगे, सिर्फ मजे करने वाले हैं। और भाई पिन्नी लेंगे क्योंकि यार बारिश चालू हो गई है। तो यार अब देखो क्या एंजॉयमेंट होने वाला है। तो चलिए यार आप भी एंजॉय करो, बारिश हो रही है। और भाई देखो तुम्हारे भाई ने बॉक्सर वगैरह पहन लिया, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते, आइए रख लेना ठीक। तो भैया देखो ये अपना चप्पू मिल गया, एक भैया को मिल गया है। दोस्तों यहाँ पर हमारी देखो कायाकिंग बोटिंग पूरी कंप्लीट हो गई है यार। हमने पूरा एक राउंड मारा, आपने जैसे कि पूरी वीडियो में देखा होगा। तो अब मैं आपको रियल रिव्यू बताता हूँ कि मेरे भाइयों को कैसा लगा। तो भाइयों बताओ कैसा लगा? मजा आया भाई, एडवेंचर और बहुत ही मजा आया। हम कितने जने, 1 2 3 4 5 जनों में हमने कितने पैसे दिए? हमने 5 जनों के सिर्फ 1000 रुपये दिए। और भाई मजे इतने करे हमने। और 40 मिनट की होती है यार, भैया इतने अच्छे थे, हमको करा दी भैया ने कितने मिनट? 50 मिनट भैया ने हमको करा दी पूरे 50 मिनट। भाई पूरा फुल मजा आ गया। और मैं तो यही बोलूँगा यार, एक बार नैनीताल आओ। नैनीताल के अंदर कौन सी जगह? भीमताल। नैनीताल के अंदर है भीमताल, जरूर आओ। तो क्या करना चाहिए वीडियो को? लाइक शेयर सब्सक्राइब। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जो करना है कर दीजिए यार। करना ऐसा नहीं है कर दीजिए, लेकिन करना ही है, कर दो फटाफट। बहुत दूर आए घर से। हाँ सिर्फ आपके लिए। अब यार यहाँ से हमारे घर की जर्नी है कितने किलोमीटर की? 300 किलोमीटर की जर्नी है। और भाई कितना टाइम बता रहा भैया? हमें 6 होगा मिनिमम। हमें 6 या 7 घंटे लग जाएंगे पहुँचने में, क्योंकि भाई 1 2 घंटा मतलब आधा 1 घंटा रेस्ट का हो गया, बीच में खाना वाना खा लिए जो भी है। तो अब हम घर जा रहे हैं। अब भाई ये था हमारा पूरे 4 दिन खराब हुए हैं आपके लिए वीडियो बनाने के लिए। तो बस बाय बाय कर दो। बाय बाय, लव यू गाइस। We'll be right back.